तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों ये है न्यू टाइगर ज़ोरो एयर पिस्टल मेड इन इंडिया। इसको इंडिया में रखने के लिए, यूज़ करने के लिए किसी भी टाइप के लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। दोस्तों ऐसी बेसिक एयर गन्स में मेरे पास 25 से 30 मॉडल है। आप मेरी वेबसाइट पे जा सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, हम ऑल ओवर इंडिया डिलीवर कर देंगे विद इन 7 डेज़। कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है एंड जैसे कि मैंने आपको बताया, नो लाइसेंस रिक्वायर्ड। दोस्तों इसमें आप साउंड कॉर्प भी चला सकते हैं एंड अभी मैंने इसमें पहले डाला कि मिडल के टारगेट पे चला के दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, आप इसको टारगेट प्रैक्टिस में भी यूज़ कर सकते हैं, साउंड कॉर्प भी चला सकते हैं एंड बिल्कुल बेसिक बजट में ही आपकी आ जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।